अक्सर जब भी हम छींकते हैं तो इसके 2 या 3 कारण हो सकते हैं। या तो हम नॉर्मली छींकते हैं, या फिर किसी एलर्जिक इशू की वजह से छींकते हैं, या फिर कोल्ड या कफ की वजह से छींकते हैं। तो गाइस, क्या आप जानते हैं कि जब भी हम छींकते हैं तो हमारे आसपास वाले लोग हमें ब्लेस यू क्यों कहते हैं? अगर नहीं तो वीडियो में कुछ और सेकंड्स बने रहें। जी हाँ गाइज, अक्सर आपने ये नोटिस किया होगा कि जब भी आपने कभी छींका होगा तो आपके आसपास वाले लोगों ने आपको ब्लेस यू कहा होगा। जिसका कारण ये है कि जब भी हम छींकते हैं तो जो हमारा हार्ट है वो जस्ट मिली सेकेंड्स के लिए रुक जाता है, स्टॉप हो जाता है। इसलिए हमारे आसपास वाले लोग हमें ब्लेस यू कहते हैं। सो गाइस, क्या आपको इससे पहले तक ये फैक्ट पता था? अगर नहीं तो एक लाइक तो बनता है। और ऐसे ही शॉर्ट वीडियोस में लॉन्ग नॉलेज वाली वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।